हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम छींके आना या फिर स्नीजिंग की होम्योपैथिक मेडिसिन देखेंगे, जिनकी हेल्प से आप अपनी इस समस्या को काफ़ी आसानी से दूर कर सकते हैं। तो हम आपको 5 मेडिसिन बताएंगे, साथ में उनके सिम्टम भी बताएंगे। आपको अपने सिम्टम देखने हैं, जिस मेडिसिन से आपके सिम्टम मैच करते हैं आपको वो मेडिसिन ले लेनी है। तो चलिए, पहली मेडिसिन है एकोनाइट 200, जिसका सिम्टम है ड्यू टू सडन एक्सपोजर टू ड्राई कोल्ड विंड, यानी कि अचानक ठंडी हवा लग जाने से यदि आपको छींकें आती हैं तो आपको एकोनाइट 200 मेडिसिन हर 2 घंटे बाद लेनी है। देन इसके बाद है आर्सेनिक एल्बम 30 मेडिसिन, जिसका सिम्टम है विद बर्निंग, एक्सकोरेटिंग डिस्चार्ज, एंजाइटी एंड अनक्वेंचेबल फ्रीक्वेंट थ्रस्ट, यानी कि जलन महसूस हो, बेचैनी और बहुत ज़्यादा प्यास लगे तो आपको आर्सेनिक एल्बम 30 मेडिसिन हर 3 घंटे बाद लेनी है। देन इसके बाद है जैलसीमियम 30 मेडिसिन, जिसका सिम्टम है स्नीजिंग विथ बॉडी पेन, कोल्ड सेंसेशन अप टू द स्पाइन, डिजीनेस एंड लेजीनेस। छींकों के साथ शरीर में दर्द हो, रीढ़ की हड्डी के ऊपर तक सर्दी का एहसास हो और आलस्य आए तो आपको जैलसीमियम 30 मेडिसिन हर 3 घंटे बाद लेनी है। इसके बाद है एलियम सेपा 30 मेडिसिन, जिसका सिम्टम है स्नीजिंग वर्स, एंटरिंग अ वार्म रूम, बेटर ओपन एयर, यानी कि गर्म कमरे में आने से छींकें बढ़ें और खुली हवा में जाने से आराम मिले तो आपको एलियम सेपा 30 मेडिसिन हर 3 घंटे बाद लेनी है। एंड लास्ट मेडिसिन है बेसिलिनम 1M। ये है इंटर करंट रेमेडी, यानी कि आपको इसकी 1 डोज लेनी है और इसे आपको बीच में या फिर शुरू में कभी भी ले लेना है। एक तरह से यह उत्प्रेरक रेमेडी है। तो इन मेडिसिन को आप स्नीजिंग के लिए ले सकते हैं। आपको इनसे काफ़ी ज़्यादा आराम मिल जाएगा। बस आपको देखना है कि आपके सिम्टम किस मेडिसिन से मैच हो रहे हैं, आपको वो मेडिसिन ले लेनी है। तो इस वीडियो में